सरकार के मंसूबे पर पानी फेर रहे जिम्मेदार एडीओ पंचायत, दिन में ही कार्यालय में ले रहे खर्राटे। एडीओ पंचायत कार्यालय में सोते हुए जी कैमरे में कैद हुई तस्वीरें। बेलहर कला ब्लॉक में तैनात एडीओ पंचायत रविंद्र सिंह ले रहे खर्राटे। दर दर भटक रहे फरियादी। जनपद के बेलहर कला ब्लॉक का मामला। मेरी तबीयत ख़राब थी तो हमने कहा सर ऑफिस पे सुनना उचित नहीं है ना सर, आप आवाज़ भी जा सकते हैं।